आमतौर पर शरारत करने छात्रों को क्लास से बाहर कर दिया जाता है, लेकिन अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस के चीफ स्टाफ मिक मुल्वाने को खांसी आने पर दफ्तर से डांट कर बाहर कर दिया। दरअसल डोनाल्ड ट्रंप एबीसी न्यूज चैनल को एक इंटरव्यू दे रहे थे। उस वक्त कमरे में मौजूद मिक मुल्वाने को खांसी आने लगी। हालांकि वे कैमरे में नहीं दिख रहे थे। ट्रंप ने इसे एक बार नजरअंदाज किया, लेकिन दोबारा खांसी आने पर ट्रंप ने झलाते हुए कहा, आप जानते हैं कि मुझे यह सब पसंद नहीं है। यदि आपको खांसना ही है तो आप रूम से बाहर निकल जाएं। ट्रंप के आदेश पर मिक मुल्वाने कमरे से बाहर चले गए। इसके बाद इंटरव्यू फिर शुरू हुआ। ट्रंप का यह इंटरव्यू रविवार को टीवी चैनल पर प्रसारित भी हुआ। ट्रंप के नाम पर एक नई बस्ती का नाम। इधर इजरायल ने विवादित गोलन हाइट्स में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर एक नई बस्ती का नाम रखा। प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने रविवार को एक समारोह में इसका शिलान्यास किया। ट्रंप ने इसके लिए नेतन्याहू का धन्यवाद दिया है। ट्रंप ने रविवार को ट्वीट करके कहा, इस सम्मान के लिए नेतन्याहू का धन्यवाद।